रिसेंटली जो डब्ल्यूएचओ है उसकी पोल जो है वो भारत ने खोल दी है। जब भारत ने एक लेटर जो है वो डब्ल्यूएचओ को लिखा और उसमें कहा है कि जो आपने हमारे ऊपर आरोप लगाए थे, जो इंडिया की एक फार्मास्यूटिकल कंपनी है मेडन फार्मास्यूटिकल, उसकी दवाई पीने के बाद जो है 70 बच्चों की जान जो है वो गई है, वो बिल्कुल झूठ है। आपके पास जो है इसका कोई प्रूफ नहीं है। क्योंकि भारत ने एक कमेटी बनाई थी और उस कमेटी ने रेगुलरली जो है डब्ल्यूएचओ से डाटा मांगने की कोशिश की कि आपने ये किस बेसिस पर कहा था कि भारत की कंपनी की दवाई पीने के बाद ही इन बच्चों की जान गई है। वो डाटा जो है डब्ल्यूएचओ प्रोवाइड नहीं करा पाया। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं जो है एक साजिश थी भारत के खिलाफ, भारत की छवि खराब करने की और जो भारत की एक इमेज है फार्मेसी ऑफ द वर्ल्ड उसको डैमेज पहुंचाने की। अब इंडिया को जरूरत है कि डब्ल्यूएचओ के बारे में जो है वो दुनिया को बताया जाए, कैसे डब्ल्यूएचओ जो है बिना कोई इन्वेस्टिगेशन करे भी किसी भी कंट्री के ऊपर आरोप लगा सकता है, ताकि जो डब्ल्यूएचओ जैसा संगठन है उसका मिसयूज ना हो और जो डब्ल्यूएचओ है वो प्रॉपर तरीके से काम कर सके इस दुनिया की भलाई के लिए।